वेल दोस्तों, आपको कीबोर्ड में कुछ भी टाइपिंग करते हैं दोस्तों तो आपको कुछ भी साउंड सुनाई नहीं देता दोस्तों। जब नॉर्मल से टाइपिंग होता है दोस्तों, लेकिन आप चाहते हैं कि कुछ साउंड सुनाई दे दोस्तों। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल। तो सिंपल से इसे जानने के लिए अपने फ़ोन के कीबोर्ड के सेटिंग को ओपन कर लीजिए दोस्तों। उसे ओपन करने के बाद यहाँ पर सबसे ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए दोस्तों। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आइए। नीचे आने के बाद यहाँ पर साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन दिख जाएगा दोस्तों। इसे इनेबल कर दीजिएगा दोस्तों। इनेबल करने के बाद यहाँ पर बैक आइए और बैक आने के बाद यहाँ पर अगर कुछ भी टाइप करते हैं तो आपको साउंड सुनाई को देगा दोस्तों। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।